ओके, तो आज ईडी का इंजीनियरिंग ड्राइंग डिजाइन का एस्टिमेशन का जो लास्ट चैप्टर है, ये पहले चैप्टर का लास्ट वीडियो है। आज 6 वीडियो में कंप्लीट हो गया। आज पूरा वीडियो नहीं चलेगा, आज नया चैप्टर स्टार्ट होगा, वायरिंग डायग्राम। जब से पहले इसे स्टार्ट करने से पहले जो बचा हुआ है, जो सिंबल बचे हुए हैं, उनको हम खत्म करेंगे धीरे धीरे। तो हेडिंग डालिए, लैंप तथा लाइटिंग उपकरण। लैंप तथा लाइटिंग उपकरण, पहला लिखिए, इसमें पहला एरो लिखिए। पहला एरो, लैंप या आउटलेट लैंप। लैंप या आउटलेट लैंप इसका बनाइए, बस क्रॉस कर दीजिए, हो गया। नेक्स्ट लिखिए 40 वाट लैंप का ग्रुप। 3 या ऐसे लिखिए 40 वाट लैंप का ग्रुप इसको लिखिए 3 गुणे 40 वाट हो गया। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट ज्यादा नहीं है, जो भी पढ़े हैं आप, स्विच का ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लैंप माउंटेड दीवार पर या लाइट ब्रैकेट। लैंप माउंटेड दीवार या लाइट ब्रैकेट इसको बनाइए। नेक्स्ट, सीलिंग पर लैंप माउंटेड। सीलिंग पर लैंप माउंटेड इस पे ऐसे हो जाएगा। ये सीलिंग पर लैंप माउंटेड है। फ्लोरोसेंट लैंप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्लोरोसेंट लैंप लिखते रहिए, फ्लोरोसेंट लैंप ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सीधे सीधे दिखा दीजिए, हो गया। नेक्स्ट है 3, फिर वही 3, चलिए तो 40 वाट फ्लोरोसेंट लैंप का ग्रुप। फ्लोरोसेंट लैंप का ग्रुप इसका लिखिए 1 2 3, ये बराबर रहना चाहिए। बनाइए। अब लिखिए फैन। हेडिंग डालिए फैन। अब फैन में बहुत सारे फैन आते हैं ना, सीलिंग फैन आती है, टेबल फैन आते हैं, बहुत सारे फैन आते हैं। तो हेडिंग बनाइए फैन। हेडिंग बनाइए फैन। फैन में देखिए पहला सीलिंग फैन। ये गलत हो जा रहा है यार, हिंदी नहीं आती है सही से किसी को। सीलिंग फैन इसका हो जाएगा, बस इसको और सही से थोड़ा बनाएंगे सुंदर से। ये हो गया सीलिंग फैन का। ब्रैकेट फैन,
ब्रैकेट ब्रैकेट फैन, इसका बनाइए। ब्रैकेट फैन, एग्जिस्टेंस फैन, एग्जिस्टेंस फैन, फैन रेगुलेटर, वेरी इंपॉर्टेंट, फैन रेगुलेटर, फैन रेगुलेटर, इसका हो जाएगा, ये पूछ सकता है, ये पूछ सकता है फैन रेगुलेटर। नेक्स्ट डालिए अर्थिंग, अर्थिंग हेडिंग डालिए, अर्थिंग हेडिंग है अर्थिंग, अर्थिंग, इसमें पहला पॉइंट लिखिए अर्थ पॉइंट, अर्थ पॉइंट, तो अर्थ पॉइंट क्या आ जाएगा, ये तो बहुत बार जान चुके हैं आप क्या होता है। तो एक लाइन खींच दीजिए, उसके बाद ये नहीं है, इसको बढ़ाते जाइए, बस हो गया अर्थ पॉइंट, नोट कर लीजिए, ये हेडिंग है अर्थिंग, हो गया। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, नेक्स्ट हेडिंग डालिए मिश्रित उपकरण, मिश्रित उपकरण, मिश्रित उपकरण, चलिए इसको देखिए, पाल लिखिए फ्यूज, ये तो कल भी देखे थे, ये हो गया फ्यूज का सिंबल, या ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, बनाइए। नेक्स्ट है सीलिंग लैम्प, नेक्स्ट है सीलिंग लैम्प हो गया। नेक्स्ट है इंडिकेटर, इंडिकेटर, इसका बनाइए, इंडिकेटर का, नेक्स्ट हार्न, सारी सिंबल हमको भी याद नहीं है, इसलिए माफी चाहूंगा, बुक का यूज करना पड़ रहा है। ये कल भी बताए थे, बजर,
बजर, बजर में जस्ट अपोजिट हो जाएगा। अपोजिट हो जाएगा। सायरन, सायरन, इसका तो बहुत आसान है। बस हो गया, नोट कीजिए इतना। ये हो गया। नेक्स्ट हेडिंग में आइए, इलेक्ट्रिकल उपकरण, ये लास्ट है। इलेक्ट्रिकल उपकरण, ये लास्ट है, लास्ट हेडिंग है इस चैप्टर का। पहला चैप्टर खत्म। पहला चैप्टर का नाम था सिंबल एंड इंडिकेशन। देखिए सिंबल, क्या बोलते हैं, पहला देखिए जनरल, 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 जनरल में हो जाएगा ये जनरल इंडिकेशन है। यहीं एक नोट लिखिए, नोट लिखिए, नोट लिखिए, देखिए यदि आवश्यक हो तो निर्दिष्ट करने के लिए, निर्दिष्ट करने के लिए पदनाम का उपयोग करें, पदनाम का उपयोग करें। नेक्स्ट हीटर, हीटर को कैसे दिखाएंगे, ये हो गया हीटर। और लास्ट स्टोरेज टाइप इलेक्ट्रिकल पावर हीटर, स्टोरेज टाइप इलेक्ट्रिकल पावर हीटर, इसको बनाइए। चलिए हो गया, ये चैप्टर समाप्त होता है। जल्दी बनाइए, नेक्स्ट स्टार्ट करें। हो गया, नेक्स्ट हेडिंग, नेक्स्ट चैप्टर है वायरिंग डायग्राम। अब सबसे पहली बात कि वायरिंग डायग्राम क्यों पढ़ते हैं, वायरिंग डायग्राम की जरूरत क्या पड़ी। देखो जब घर में तुम, सबसे पहला ये दिक्कत है कि हम ये काउंट करेंगे, पहले ये हेडिंग डाल लो कि क्या चैप्टर है। चैप्टर का नाम लिखो, ये सेकेंड चैप्टर स्टार्ट हो रहा है आज, सेकेंड चैप्टर फर्स्ट यूनिट का सेकेंड हाफ पार्ट, फर्स्ट यूनिट का सेकेंड हाफ पार्ट स्टार्ट हो रहा है। फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट हाफ पार्ट खत्म हो चुका है, फर्स्ट यूनिट का
फर्स्ट हाफ पार्ट खत्म हो चुका है, सेकेंड हाफ पार्ट स्टार्ट हो रहा है और उसका नाम है वायरिंग डायग्राम। वायरिंग डायग्राम, चैप्टर का नाम है वायरिंग डायग्राम। चैप्टर का नाम है वायरिंग डायग्राम। वायरिंग डायग्राम की जरूरत क्या पड़ी भाई, इसकी जरूरत क्या पड़ गई? जैसे मान लो तुमको किसी रूम में वायरिंग लगाना, वायरिंग कराना है अपने घर का, तो पहले तुम डिसाइड करोगे कितने, जैसे मान लो कैसे पता चलेगा तुमको तार कितना लग रहा है, तो तुम क्या करोगे, मान लो 10 बाई 10 का कमरा है, 10 बाई 10 का कमरा है, तो तुम क्या करोगे, उसको देखोगे कितना फैन लग रहा है। तो मान लो से फैन यहाँ पे मान लो 10 बाई 10 का कमरा है और तुमको 10 बाई 10 नहीं 25 बाई 20 का मान लो, तो 25 बाई 20 का कमरा थोड़ा बड़ा होता है, तो 25 बाई 20 के कमरे में तुम क्या बोलते हैं, थोड़ा सा तो लगा नहीं पाओगे। इन द सेंस ये है कि हाँ, तुम क्या है कि उसमें जो है हम पिलर देखने लगे हैं रूम का कि उतना जगह बच जा रहा है, तो ये बीच में पतला पिलर डालेंगे तो सही हो जाएगा, चलो कोई बात नहीं। तो तुम क्या अगर करोगे, तुम चाहोगे तो मान लो 15 10 बाई 15 का या 20 बाई 15 का जो भी कमरा है, उसमें 3 पंखे लग रहे हैं, 4 पंखे हैं, 2 उधर 2 इधर, 2 बल्ब इधर 2 बल्ब उधर, ठीक है, एक एसी लगाना है कि वहाँ। तो तुम क्या करोगे, एक कागज पे ऐसे यहाँ ऐसे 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 इंडिकेट कर दोगे, ये फैन या करके, लाइट को एल एल करके, एसी को ए सी करके डाल दोगे। अब क्या है, देखोगे कि कितना कितना मीटर पे है, कितना कितना फुट पे है, उसी तरह से सब उसी पे कागज पे सब बना लोगे और उसी हिसाब से अपना सारा चीजें मंगा लोगे। तो उसी जो कागज से बना रहे हो, कागज पे जो डायग्राम बना रहे हो, उसी को कहते हैं वायरिंग डायग्राम। वायरिंग का काम करे तो वायरिंग डायग्राम का जस्ट बस, और क्या इसमें, डेट्स इट। तो इसमें कुछ चीजें लिखिए आप लोग, कुछ चीजें लिखवाना ही है इसमें और समझा देंगे जहां समझाना रहेगा। लिखिए, पहले लिखिए इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन लिखिए, इंट्रोडक्शन लिखिए, इंट्रोडक्शन लिखिए। चलिए स्टार्ट कीजिए। एक वायरिंग डायग्राम किसी इंस्टॉलेशन या किसी इंस्टॉलेशन या किसी इंस्टॉलेशन के किसी भाग को प्रदर्शित करता है। वायरिंग डायग्राम, वायरिंग डायग्राम किसी इंस्टॉलेशन या किसी इंस्टॉलेशन के किसी भाग को प्रदर्शित करता है। यह प्रदर्शित करता है, यह प्रदर्शित करता है कि, यह प्रदर्शित करता है कि कनेक्शन वास्तव में कैसे बनाए जाते हैं, कनेक्शन वास्तव में कैसे बनाए जाते हैं। तो वायरिंग डायग्राम क्या प्रदर्शित करता है, वायरिंग डायग्राम ये बताता है कि वास्तव में कि किसी घर का कनेक्शन कैसे होगा, यही वायरिंग डायग्राम ही डिसाइड कर देता है। ठीक है, आगे लिखिए, इसी में लिखिए, बनाए जाते हैं वायरिंग, और वायरिंग का लेआउट भी देते हैं, लेआउट भी देते हैं। नेक्स्ट लिखिए, देखिए IS, ये हेडिंग है, ये हेडिंग है, इसके नीचे इंट्रोडक्शन हो गया। इंट्रोडक्शन में ये कैसे छोटा सा हेडिंग है, सब हेडिंग IS 2042 के अनुसार अगर देखा जाए तो पार्ट 1, ये नियम है सब 1962, इसमें लिखिए, ये कह रहा है कि 2042, अभी तो 2042 चल आया भी नहीं, ये 1962 से जो नियम लागू हुआ था IS के थ्रू, उसके थ्रू क्या क्या नियम था। तो लिखिए, देखिए इसमें एक वायरिंग डायग्राम को इस प्रकार परिभाषित करता है कि, एक वायरिंग डायग्राम इस प्रकार परिभाषित करता है कि वायरिंग डायग्राम इंटरनल और एक्सटर्नल के, वायरिंग डायग्राम इंटरनल और एक्सटर्नल के परफॉर्मेंस और चेकिंग को निर्देशित करने के लिए होते हैं, मतलब कह रहा है कि वायरिंग डायग्राम एक्सटर्नल या इंटरनल का मतलब ये हुआ, इंटरनल का मतलब जैसे मान लो घर में, और एक्सटर्नल का मतलब जैसे मान लेते हैं बाहर ओसारा वगैरह में लगाना है, या कह सकते हो कि ट्रांसमिशन से लेके आना है,
जो भी है, तो एक्सटर्नल और इंटरनल का जो है लेआउट बताता है, ये एक्सटर्नल इंटरनल के वायरिंग को प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, और देखिए परफॉर्मेंस और चेकिंग को निर्देशित करने के लिए होते हैं, या दोनों एक इंस्टॉलेशन या इंस्टॉलेशन के पार्ट का कनेक्शन डायग्राम नेक्स्ट लाइन से लिखिए, नेक्स्ट एरो देकर लिखिए। कभी कभी विभिन्न पार्टों और सहायक उपकरण, कभी कभी विभिन्न पार्टों और सहायक उपकरणों, कभी कभी विभिन्न पार्टों या सहायक उपकरणों जैसे टर्मिनल ब्लॉक और उसके बीच वायरिंग का लेआउट प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट लिखिए, नेक्स्ट लाइन से, सभी इलेक्ट्रिकल उपकरण जैसे लैंप, पंखे, हीटर, सभी इलेक्ट्रिकल उपकरण जैसे लैंप, पंखे, हीटर आदि इंसुलेटेड वायरों के माध्यम से सप्लाई से जुड़े होते हैं। उस व्यक्ति को दिए जाने वाले निर्देशों को सक्षम करने के लिए जो वायरों को इंस्टॉलेशन को अंजाम देगा, यह वायरों के लेआउट का एक डायग्राम बनाने के लिए, और जिस तरह से विभिन्न उपकरणों और सहायक उपकरणों से जुड़ा होना है। अब लिखिए लाइट सर्किट। अब यहां से बोरिंग कम होगी। लाइट सर्किट, देखो भैया लाइट सर्किट कई प्रकार से होती है। और जैसे देखो किसी रूम में तुम एक लाइट जलाते हो तो एक ही स्विच का यूज करते हो। किसी रूम का लाइट जलाना है तो तुम क्या करोगे, एक ही स्विच यूज करोगे। ठीक है, उसमें कई स्विच नहीं यूज करोगे, और एक बार ऑफ कर सकते हो, एक बार ऑन कर सकते हो, ऑफ ऑन एक ही बार करोगे। लेकिन वहीं पे ऐसा भी होता है कि एक लाइट को एक ही स्विच से दो टाइप से कनेक्ट किया जाएगा। ठीक, तो लिखो लाइट सर्किट में वे इलेक्ट्रिक सर्किट जिनके द्वारा इंटरनल या एक्सटर्नल लाइट व्यवस्था की जाती है, लाइट सर्किट कहलाते हैं। जिन लाइट सर्किटों द्वारा इंटरनल या एक्सटर्नल लाइटों की व्यवस्था की जाती है, लाइट सर्किट कहलाती है। क्या कहलाती है? लाइट सर्किट। इसी में लिखिए, नीचे से लाइन छोड़ के लिखिए, ये सर्किट निम्नलिखित प्रकार के लाइट डिवाइस ब्रैकेट में बल्बों या ट्यूबलाइटों ब्रैकेट बंद, बल्बों या ट्यूबलाइटों को ऑपरेट करते हैं। नेक्स्ट हो गया, इतना बहुत है। नेक्स्ट लाइन से लिखिए, सामान्यतः, नेक्स्ट लाइन से इसी में लिखिए, इसी में लिखना है। नेक्स्ट लाइन से सामान्यतः उपयोगी लाइट सर्किट व्यवस्थाएं निम्न प्रकार हैं। पहला लिखिए, एक स्विच द्वारा एक स्थान से
एक स्विच द्वारा एक स्थान से कंट्रोल लाइट पॉइंट हेतु सर्किट व्यवस्था का योजना चित्र 1A में कामा मल्टी लाइन वायरिंग चित्र 1B में तथा सिंगल लाइन वायरिंग चित्र 1C में नीचे प्रदर्शित है। चलो ABC देखते हैं कौन कौन सा है, तो बनाते हैं, तुम भी बनाओ, साथ ही बना लोगे ताकि तुरंत खत्म कर दें। छह वीडियो ये भी चलेगा और दूसरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, 12 वीडियो में समाप्त। तो 15 छक्का 90, हाँ 6 7 8 ऐसे चलेगा हर चैप्टर का। कभी कभी 9 भी हो सकता है, ऐसा नहीं है, 9 तक जाएगा, इससे ज्यादा नहीं। बनाइए इसको। लाइट सर की है तो फ्यूज तो आना ही आना है। ये हुआ 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज। ये कौन सा है? ए है, 1A है, 1A। 1B बनाइए, 1B। ये 1B है, ये मल्टी लाइन वायरिंग है, ये मल्टी लाइन वायरिंग। ये क्या है? मल्टी लाइन वायरिंग। बना लीजिए इसको, जल्दी बनाइए।
चलिए इसको पॉज करके आप लोग बना लीजिएगा। कल हम लोग पढ़ेंगे डबल लाइन से किसी सर्किट को कैसे ऑपरेट किया जाए, या टू वे स्विच से कैसे, तो सिंगल स्विच हो गया, सिंगल स्विच से एक ही स्थान से कैसे मतलब हम ऑपरेट करेंगे। कल देखेंगे डबल लाइन से कैसे ऑपरेट किया जाएगा, कल देखा जाएगा डबल लाइन से।